हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेश और आप देख रहे हैं ड्राइविंग हब। आपका मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। आज मैं आपको क्रेटा के इंजन के परफॉर्मेंस और माइलेज के बारे में बताने वाला हूं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, क्रेटा पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट में अवेलेबल है। पेट्रोल में 1.6 और डीजल में 1.4 और 1.6 दो वर्जन आते हैं। मेरे पास अभी 1.4S प्लस अवेलेबल है, तो उसके बारे में बताऊंगा आपको। दोस्तों, क्रेटा के इंजन की बात करें तो उसमें 1.4 CRDI इंजन है, जो कि टर्बो चार्ज रिफाइन है। इंजन की ताकत काफ़ी अच्छी है, पिकअप भी काफ़ी इम्प्रेसिव है। 1.4 डीजल में 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है। इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो ये करीबन 165 है। दोस्तों, मैंने इसका पिकअप कैसा है वो चेक करने के लिए 0 to 100 kmph तक ये कितने टाइम में जाती है गाड़ी, उस पर एक टेस्ट किया हुआ है। तो आइए उसका वीडियो देख लेते हैं। जैसे कि आपने देखा कि ये टाइम भी काफ़ी इम्प्रेसिव है, साथ ही इसका इंजन काफ़ी साइलेंट है। दोस्तों, मैंने काफ़ी डीजल गाड़ियाँ चलाई हुई, पर उसमें सबसे कम नॉइज़ इस गाड़ी में है, तो इसका इंजन काफ़ी रिफाइंड है। अब इसकी माइलेज की बात करूँ, सिटी में ये गाड़ी मुझे 18 के करीब देती है और हाईवे पर 20 के करीब मिलती है। हाँ, अगर आपकी स्पीड 120 kmph के ऊपर है तो फिर ये गाड़ी 18 के आसपास ही देगी हाईवे पर भी। तो दोस्तों, इंजन की परफॉर्मेंस और माइलेज दोनों के मामले में ये गाड़ी काफ़ी इम्प्रेसिव है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।